अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गाइज, मेरा नाम है नूर आलम। आप देख सकते हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गाइज, इस चैनल पे हम अपनी जॉब का वीडियोस डालता हूँ। अगर आप लोगों के हमारे वीडियोस अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो आज हम आपको दिखाता है मिक्सचर कैसे लोड होता है। तो अभी मैं जाता हूँ अंदर कंट्रोल रूम पे और बाहर बेचिंग प्लांट की तरफ, और हम आपको दिखाता है। तो आइए चलते हैं वीडियोस की तरफ। सबसे पहले मैं सेफ्टी लगा के फिर जाता हूँ। तो अभी हमने सेफ्टी लगाया और अभी हम जाएगा गाड़ी से नीचे और हम आपको दिखाता है गाड़ी कैसे लोड होता है। तो आइए चलते हैं वीडियोस की तरफ। ये देखिए, सब गाड़ी इधर खड़ा है। जिसका लोड हो जाता है फिर दूसरा गाड़ी उधर से रिवर्स लगाता है और इधर गाड़ी लोड करने के लिए आता है। तो अभी हम नीचे जाएगा। ये देखो, अभी गाड़ी लोडिंग पे लग गया, लोडिंग स्टार्ट है। ये लोडिंग स्टार्ट है, जारी है। और ये कैमरा इसको अंदर से चेक करता है। तो अभी हम जाएगा अंदर ऑपरेटर के पास। तो अभी हम जाएगा अंदर कंट्रोल रूम पे और अभी हम आपको दिखाता है कंट्रोल रूम। ये कैमरा है, हाँ, बाहर गाड़ी चेक करता है। ये हमारा ऑपरेटर शहरियार चौधरी, ये गाड़ी लोड करता है। और वही कैमरा है सामने, उस पर देखता है गाड़ी का शूट मूट जाम होता है, कैसे कंक्रीट आता है। ये ऑपरेटर साहब, और ये गाड़ी इंतज़ार में है, इंतज़ार में। अभी ये गाड़ी लोड हो जाएगा, फिर उससे एक गाड़ी आएगा, उसी का नंबर होगा। ये ग्राउंड है। गाइस, तो अभी हमारा गाड़ी हो गया लोड। तो अभी हम चलते हैं साइड की तरफ। तो आइए चलो। तो अभी हमारा गाड़ी हुआ लोड और हम जाएगा साइड की तरफ। पहला मैंने वीडियो रोकवा दिया, सेफ्टी वाला है। तो अभी हम जाएगा साइड की तरफ। तो अभी हम प्लांट से निकलने वाला हूँ। बीच से खाना उठाएगा। वीडियो बनाता हूँ तेरा, गाना ले लिया इससे। तो अभी हम आया हाईवे रोड पे। अगर हमारे वीडियोस आप लोगों को अच्छी लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। भी हमारे